ये जो आप देख पा रहे हैं ये हीरो सुपर स्प्लेंडर बाइक की क्रैंक है। क्रैंक में जब टन टन का साउंड आने लगता है तो इस कंडीशन में हमें इसकी क्रैंक शाफ्ट की रोड को चेंज करना होता है। देखिए क्रैंक शाफ्ट की रोड यहाँ से डैमेज हुई है। इसके डैमेज होने के कारण इसके बेरिंग और पिन को हमें चेंज कराना होता है और इसके बाद इसकी क्रैंक की हमें फिटिंग करनी होती है। तो चलिए क्रैंक को लगाकर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए क्रैंक को हमें इंजन के चैम्बर में यहाँ पर एडजस्ट करना होगा। ये वाला हिस्सा हमें नीचे की साइड रखना होता है और ऐसे करके क्रैंक की हमें फिटिंग करनी होगी। तो चलिए क्रैंक को लगाकर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों क्रैंक की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। इसके बाद हल्का ऑयल क्रैंक के अंदर की साइड हमें डालना होता है। ये देखिए ऑयल काफ़ी अच्छी तरीके से डल चुका है। इसके बाद यहाँ पर इसके चैम्बर को हमें लगाना होगा। ये इसके ऊपर की साइड का केस कवर किया गया है। इसकी फिटिंग हमें यहाँ पर करनी होती है। तो चलिए चैम्बर को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। देखिए चैम्बर को लगाने के लिए इसके ऊपर की साइड यहाँ पर हल्के एनाबॉन्ड को हमें लगाना होगा। इसलिए एनाबॉन्ड को लगाकर हम आपको चैम्बर को एडजस्ट करके आपको दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर पैकिंग की कोई खास ज़रूरत नहीं है, इसलिए हमने पैकिंग का यूज यहाँ पर नहीं किया है और एनाबॉन्ड को इसलिए यूज कर रहे हैं ताकि ऑयल लीकेजिंग की प्रॉब्लम न रहे। ये देखिए दोस्तों एनाबॉन्ड काफ़ी अच्छी तरीके से लग चुका है। इसके बाद इसके चैम्बर को एडजस्ट करके हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए ऐसे करके चैम्बर को हमें लगाना होता है। ये देखिए दोस्तों चैम्बर की फिटिंग काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। इसके बाद इसके दूसरी साइड इसके बोल्टों को हमें एडजस्ट करना होगा। तो चलिए बोल्टों को लगाकर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए ये इसके चैम्बर के बोल्ट दिए गए हैं। सभी बोल्टों को हमें यहाँ पर लगाना होगा और 8 नंबर की टी हैंडल की सहायता से काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट करना होता है। ये देखिए दोस्तों सभी बोल्टों की जो फिटिंग है वो यहाँ पर आ चुकी है। इसके बाद यहाँ पर इसकी क्रैंक की पत्तियों को हमें एडजस्ट करना होगा। तो चलिए क्रैंक की बेरिंग की पत्तियों को हम आपको दिखाते हैं। ये इसके क्रैंक के बेरिंग की पत्तियाँ दी गई है। इन पत्तियों को हमें यहाँ पर एडजस्ट करना होता है। देखिए ऐसे करके नीचे की साइड इसकी हमें फिटिंग करनी होगी और यहाँ पर इसके 10 नंबर के बोल्टों को हमें एडजस्ट करना होता है। तो चलिए पत्तियों को लगाकर हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए ये इसके दूसरी साइड की पत्ती दी गई है। 3 पत्तियाँ इसके अंदर की साइड लगी होती है। सभी पत्तियों को हमें यहाँ पर लगाना होगा और 10 नंबर के बोल्ट की हमें फिटिंग करनी होती है। चलिए बोल्टों को लगाकर हम आपको दिखाते हैं।
ये देखिए दोस्तों, सभी बोल्टों की फिटिंग यहाँ पर आ चुकी है। इसके बाद 10 नंबर की टी हैंडल की सहायता से इसके बोल्टों को हमें काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट करना होगा। ये देखिए, सभी बोल्टों की जो फिटिंग है वो काफ़ी अच्छी तरीके से आ चुकी है। इसके बाद इसके 8 नंबर के बोल्टों को हमें 8 नंबर की टी हैंडल की सहायता से काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट करना होता है। ये देखिए दोस्तों, सभी बोल्ट इसके काफ़ी अच्छी तरीके से टाइट हो चुके हैं। दोस्तों, जो हीरो सुपर स्प्लेंडर बाइक के क्रैंक चैम्बर फिटिंग का वीडियो था वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया करके हमारे चैनल को लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना न भूलें, और साथ ही बेल आइकन की घंटी वाला बटन जरूर दबाएं, जिससे आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की अपडेट मिलती रहे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।